तो कल शाम को मैंने 3 वेजीज के मेल ले आए। 3 वेजीज के मेल मेरे ज़रूरत था, तो इसलिए मैं ले आया। तो सुनिए ये मेल मुझको कुछ कह रहा है। मालिक मुझे उधर जाना है, मालिक मुझे उधर जाना है, मालिक हमको मौका दो, उसको मत दो, वो साला भिखारी है। अबे चुप बे साले भिखारी। आए बैठे लौंडियाबाजी करने। मालिक आप मुझे जाने के, आप मुझे एक बार उधर छोड़ कर देखो, फिर मैं यूं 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 कैसे पटा लेता हूँ।